बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल लैया ट्रैक्टर दे विच सारे दोस्तों को असीं वेलकम करना है। ਇਹ दोस्तों फार सेल ट्रैक्टर है फीएट 640 मॉडल 1978। तुसीं रिव्यू कर लो। है दोस्तों ट्रैक्टर का शो जोड़ा है जेनुइन नहीं है, क्योंकि 78 मॉडल का जो शो होंदा है ऑरेंज कलर च होंदा है, लेकिन इसका शो दोबारा बनया होया। फ्रंट तो तुसीं इसदा नज़ारा कर लो। सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर मिलेगा दोस्तों, और पावर स्टीयरिंग लगी हुई है और ड्रॉबार नाल होएगी। पेटी शो जो ट्रैक्टर का एस शेप दे विच होएगा, और करीब तो तुसीं पेटी कलर देख लो दोस्तों। गेयर हिस्से का ट्रैक्टर बिल्कुल ओके है। इंजन पंप मालिक के बकौल तकरीबन 14-15 ने है। पंजाब का नंबर है और टायरों की कंडीशन है देख लो तुसीं। गेयर हिस्सा मालिक के बकौल बिल्कुल ओके है ट्रैक्टर का जी। तुसीं ऐसे तो देख सकते हो अगले पिछले टायर। दूसरी साइड तो शेप देख लो ट्रैक्टर की। और दोस्तों जी डिमांड है ट्रैक्टर की 6,30,000 रुपया डिमांड है। मौके पर कमी बेशी हो जाएगी। तो इन्फॉर्मेशन दोस्तों अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, और राब्ता नंबर तो मिलेगा डिस्क्रिप्शन जो मालिक नाल तुसीं डील मार सकते हो। नवी इन्फॉर्मेशन नाल मिलांगे। अपना ख्याल रखना। इजाज़त दो। अल्लाह हाफिज़।